हाय दोस्तों, मैं वकील इंजीनियर पोल्ट्री से। तो हमारा नया शेड बनने के लिए तैयार है। इसका काम चल रहा है, आप देख सकते हैं पीछे। इसके लिए हमने पेड़ निकालने पड़े हमको आम के। तो पहला थॉट ये था कि टूट जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं, बट उनको हमने किस तरह से निकाला है, कैसे पैक किया है, वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। और उसके बाद हम उसको कैसे ट्रांसपोर्ट किए वो भी दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये शेड के बाहर ये देखिए, ये पूरे आम के पेड़ है। देखिए कैसे फीड की कोनी में हमने उनको बांध रखा है। ये देखिए, ये इनको हमने नई जगह गड्ढे भी कर रखे हैं, वहाँ पर हम शिफ्ट करेंगे। तो पेड़ भी बच गए और काम भी हो गया। वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगली वीडियो में।